Hello everyone, how are you? So dear students, yesterday we had started your topic modals. So tell me, what is modal? A modal, we can say a modal or modal auxiliary is a word such as can, could, may, might, would, should, which is used with a main verb. जो main verb के साथ use होते हैं to express ideas like possibility, permission, necessity. And we can say a modal verb is a helper that gives additional information, more information about the verb that follow it. Okay, जो हमें verbs के बारे में more information देती हैं. And in a easy language we can say they are used to express our moods, manners and attitude. वो use होते हैं हमारे moods को, manners को और एटीट्यूड को एक्सप्रेस करने के लिए. दे आर कॉल्ड मोडल्स. सो यस्टरडे वी हैड स्टडीड अबाउट सम पर्टिकुलर मोडल्स लाइक विल, शैल, वुड, शुड, मे, माइट. सो टुडे वी आर गोइंग टू टेक स्टडी फॉर अनदर मोडल्स. द फर्स्ट इज कैन. कैन इज यूज टू एक्सप्रेस एबिलिटी और पावर. ओके, ही कैन रीड, फॉर एग्जाम्पल, ही कैन रीड दिस लैंग्वेज, ही कैन लिफ्ट this heavy box. So both are the sentences are showing the ability or power. The second is to express permission. When we give the permission, when we take the permission, you can eat this chocolate, she can never enter this house. Okay, here we are giving the permission, we are taking the permission. The next is could. So we can say the could is the past form of the can. To show power or ability in past. Can be used to show the power or ability in the past. जो past में ability और power थी उसको show करने के लिए. She could dance well in youth. They are talking about their young age. Okay. We could complete this task. Okay. This sentence is showing about the ability, but that was the in the past. द सेकेंड इज टू शो पॉसिबिलिटी इन द पास्ट. जो हमारी पास्ट में पॉसिबिलिटी थी, शी कुड बाय अ पेन इफ शी हैड मनी. ओके, रामू कुड प्ले क्रिकेट इफ देयर हैड बीन नो रेन. दे आर टॉकिंग अबाउट देयर पास्ट पॉसिबिलिटी. द थर्ड इज टू मेक अ पोलाइट रिक्वेस्ट. वेन वी डू पोलाइट रिक्वेस्ट टू समबडी, कुड यू हेल्प मी नाउ, कुड दिस पेयर that meet. Okay, to show condition, if you put the condition, if we had got up earlier, we could have completed this, we could have seen this match if there had been electricity supply. So there we can use the modal of could. And the next is must. Must is used to express the to show the prohibition and compulsion. जहां पर किसी चीज के लिए कंपल्शन होता है और प्रोहिबिशन, यानी किसी चीज के लिए हम लोग मना करते हैं, यू मस्ट नॉट टच दिस. ओके, इन एग्जांपल यू कैन सी, यू मस्ट नॉट टच दिस, दिस इज अ प्रोहिबिशन. शी मस्ट फील सॉरी फॉर इट, दिस इज कंपल्शन. ओके, टू शो नेसेसिटी और ऑब्लिगेशन. टीम मस्ट विन द मैच, यू मस्ट पे योर बिल ऑन टाइम. To show the strong advice, when we give strong advice to somebody, police must take care of emotions of the criminals. Okay, there we can use must. He must obey my orders. The next is the next modal is have to, in the sense of must. जब हम लोग must की sense में मोडास को यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड ऑट टू. फॉर एग्जाम्पल, सॉरी आई हैव टू गो नाउ, सॉरी आई मस्ट गो नाउ, बट हियर वी कैन यूज सॉरी आई हैव टू गो नाउ. टू गिव द एडवाइस, टू गिव द एडवाइस और टू रिकमेंड समथिंग, किसी को रिकमेंड करने के लिए, एडवाइस देने के लिए, यू सिंपली हैव टू हैव अ ब्रेक. सो द नेक्स्ट मोडाल इज नीड. Need is used in the following ways to express prohibition. किसी चीज को मना करने के लिए, in the negative way, she need not use that computer. They need not manipulate these files. Okay, to express doubt. जहां पर हमें doubt होता है, need I go there? Need we plan in advance? So there we can use need. And the next is ought.
और टू एक्सप्रेस द सब्जेक्ट्स ऑब्लिगेशन और ड्यूटी, ऑब्लिगेशन और ड्यूटी के लिए यूज होता है. वी ऑट टू हैव सॉरी वी ऑट टू लव आवर नेबर्स, हमें अपने नेबर्स से लव करना चाहिए. ओके एंड इट हैज अ सेंस, इट हैज अ सेम सेंस एज शुड, जैसे जहां पर हम लोग शुड को यूज करना चाहिए वहां पे हम लोग वी कैन यूज द ऑट ऑट टू. एंड द नेक्स्ट इज डियर, डियर इज यूज टू एक्सप्रेस द नेगेशन विद द इंटेरोगेशन. हाउ डियर यू टच माई पेन, डियर मीन्स टू हैव करेज, किसी चीज के लिए करेज होना. वेयर वी कैन यूज द मोडल ऑफ डियर, सो फॉर एग्जाम्पल हाउ डेयर यू टच माई पेन, शी डेयर नॉट प्ले टेनिस विद मी. एंड द नेक्स्ट मोडल एंड द लास्ट मोडल इज यूज टू, टू एक्सप्रेस द पास्ट हैबिट. वेन वी एक्सप्रेस आर पास्ट हैबिट, शी यूज टू गो परफॉर्म इन द मूवीज और अ ड्रामा. ओके आई यूज टू प्ले क्रिकेट इन 2005 एंड दे आर शोइंग द पास्ट हैबिट. टू एक्सप्रेस हैबिट ऑफ प्रेजेंट दैट हैज इट्स रूट्स इन द पास्ट, जो हमारी प्रेजेंट में हैबिट है लेकिन वो पास्ट से हमारी स्टार्ट हुई थी. माई ग्रैंड फादर इज नॉट यूज टू स्वीट्स, सो आई एम यूज टू अ लाइफ फुल ऑफ स्ट्रगल. सो स्टूडेंट्स आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड दिस टॉपिक. थैंक यू.